نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما امين يا رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين يا رب العالمين. ابھی تک ہم پڑھ چکے ہیں احد کے کافی واقعات جس میں ہم نے دیکھا کہ مسلمانوں کو کیسے پہلے فتح حاصل ہوئی اور اس کے بعد وہ فتح شکست میں کیسے بدل گئی, اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چند ایک صحابہ کرام رہ گئے تھے اور وہ جب احد کی طرف کو آگے بڑھے اوپر کو چلے تو پیچھے سے مشرکین آ گئے اور انہوں نے حملہ کیا, اور ہم نے اس کے اندر ایک شخص کے بارے میں خاص طور پہ پڑھا تھا, عبی بن خلف کے بارے میں, کہ عبی بن خلف کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود قتل فرمایا تھا, اور اس کے بارے میں یہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کا نیزہ پکڑ کے اور اس کو مارا تھا, اور یہ ہم میرے حل بات پڑھ چکے ہیں عبی بن خلف کے بارے میں ہم نے پڑھ چکے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ دشمنی کرتا تھا, اور یہ بھی پڑھا ہے کہ وہ اس نے قسم کھائی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرے گا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ تو مجھے کیا قتل کرے گا کہ میں اس کو قتل کروں گا. اس کے اوپر جب وہ آیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھا تھا تو اس وقت ہم دیکھتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیزہ پکڑا اور اس کی طرف مارا, اور یہ پورا کا پورا لوہے کے اندر کورڈ تھا, پورا لوہے کی زرہ اور لوہے کا لباس اس نے پہنا ہوا تھا, صرف اس کی آنکھیں نظر آ رہی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیزہ تاک کے اس کی یعنی پیشانی کی طرف مارا, تو ہوا یہ کہ یہ چکرا کے گھوڑے سے نیچے گر گیا اور اس قدر چیخنے لگا, حالانکہ ایک خون کا قطرہ بھی نہیں نکلا تھا, لیکن اتنا چیخنے لگا اتنا چلانے لگا, لوگوں نے اسے اٹھایا واپس لشکر میں لے گئے, تسلی دی, کوئی ایسا تمہیں زخم نہیں آیا, کیوں اس طرح نامرد بن رہے ہو؟ تو کہنے لگا کہ نہیں, آخر مجبور ہو کے پھر وہ بولا نا, کہنے لگا کہ میں نے سنا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے کہا ہے کہ میں عبی کو قتل کروں گا, تو سچ مانو اب تو میں کبھی بچ سکتا ہی نہیں, تم اس پہ نہ جاؤ کہ مجھے ذرا سی خراش آئی ہے, اللہ کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے, اگر کل اہل ذل مجاز کا اتنا زخم اس ہاتھ سے لگ جاتا تو سب ہلاک ہو جاتے, یعنی ایک قبیلہ تھا, اگر ان ہاتھوں سے اتنا سا زخم بھی ان کو لگ جاتا تو سب ختم ہو جاتے. بس یوں ہی تڑپتے تڑپتے اور بلکتے بلکتے اس کی ہلاکت ہوئی تھی, اس کو لے کے چلے گئے تھے, راستے میں ہی وہ مر گیا, اور جس جگہ پہ اس کو دفنایا گیا, ابن اسحاق سیرت نگار ہیں تو انہوں نے فرمایا کہ جب یہ شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہوا تو صحابہ نے اس کے مقابلے کی خواہش کی, لیکن آپ نے ان کو روک دیا, فرمایا اس کو آنے دو. جب وہ قریب آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حارث بن سما سے نیزہ لے کر اس پر حملہ کیا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں نیزہ دیکھتے ہی وہ کانپ اٹھا. ہم نے اسی وقت سمجھ لیا کہ اس کی خیر نہیں ہے, آپ نے اس کی گردن پر وار کیا اور وہ لڑکھڑا کر گھوڑے سے گر پڑا. ابن عمر کا بیان ہے کہ بطن رابغ میں اس کافر کو موت آئی, یعنی جاتے ہوئے اس کو موت آئی تھی. ایک مرتبہ کہتے ہیں کہ میں پچھلی رات کو یہاں سے گزرا, حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں میں پچھلی رات یہاں سے گزرا تو میں نے ایک جگہ سے آگ کے شعلے اٹھتے ہوئے دیکھے, اور دیکھا کہ ایک شخص کو زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے اور اسے آگ میں گھسیٹا جا رہا ہے, اور وہ پیاس پیاس کہہ رہا ہے اور چلا رہا ہے یہ, اور دوسرا شخص کہتا ہے کہ اس کو پانی نہ دینا, یہ نبی کے ہاتھ کا مارا ہوا ہے. یہ عبی بن خلف تھا, یعنی یہ وہ انسان جس کو کسی نبی نے قتل کیا اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی بہت سخت ناراضگی ہوتی ہے, بہت سخت غضب ہوتا ہے, کیونکہ نبی تو اتنے شفیق اور مہربان ہوتے ہیں کہ وہ کسی کے اوپر نہیں ہاتھ اٹھاتے, کسی کو نہیں قتل کرتے, لیکن اگر کسی نبی کے ہاتھ سے کوئی قتل ہوا تو اس کا مطلب بہت بڑی بات ہے. تو عبی بن خلف کو اس طرح سے موت آئی تھی. اسی طرح کچھ اور باتیں بھی آپ کو اس سلسلے میں بتا دوں کہ حضرت سعد بن ابی وقاص کے, آپ کو پتا ہے, بھائی عتبہ, اس نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو زخم لگائے تھے
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک جو شہید ہوئے تھے تو اس نے بھی اس میں وار کیا تھا. تو حضرت صاحب بن ابی وقاص فرمایا کرتے تھے کہ مجھے جس قدر اس آدمی کے قتل کی حرص تھی کسی اور کے قتل کی نہیں تھی, یہ بڑا بدخلق تھا اور ساری قوم اس کی دشمن تھی. اس کی برائی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان کافی ہے کہ نبی کو زخم کرنے والے پر اللہ سخت غضبناک ہے. اور ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے بدعا کی تھی کہ اللہ سال بھر میں یہ ہلاک ہو جائے اور کفر پر اس کی موت ہو, اور یہی ہوا, یہ کفر کے اوپر ہی مرا تھا. یہ تھوڑے کچھ لوگوں کے واقعات تھے. اسی طرح ایک آدمی تھا عبداللہ بن شہاب الزہری, اس نے اس دن قسم کھا کے کہا تھا کہ مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد کو دکھا دو, وہ آج میرے ہاتھ سے بچ نہیں سکتا, اگر وہ نجات پا گیا تو میری نجات نہیں. اب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لپکا اور بالکل آپ کے پاس آ گیا. اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کی آنکھوں پہ پردہ ڈال دیا اور اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نظر ہی نہیں آئے, وہ نامراد واپس لوٹا. ایک مہاجر کا بیان ہے کہ چاروں طرف سے احد پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم احد والے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ تیروں کی بارش ہو رہی تھی, لیکن اللہ کی قدرت ہے کہ وہ سارے پھیرے جا رہے تھے. اس سے پتا چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ پھر اللہ تعالیٰ نے مدد کیوں نہیں کی. اور جہاں ہم نے یہ پڑھا تھا کہ دندان مبارک آپ کے جو شہید ہوئے تھے, اور جیسے وہ جو اس کے ہاں جو ہیلمٹ کی جو کڑیاں تھیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رخساروں میں چلی گئی تھی, اور کس صحابی نے وہ پل کی تھی؟ نہیں, ابو عبیدہ بن جراح. تو حضرت ابو عبیدہ نے کی تھی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس وقت زخموں سے خون بہ رہا تھا, تو ابو سعید خدری نے اس خون کو چوسا تاکہ خون تھم جائے. پھر ان سے کہا گیا کلی کر ڈالو, لیکن انہوں نے کہا اللہ کی قسم میں کلی نہیں کروں گا. پھر میدان جنگ میں چلے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی جنتی آدمی کو دیکھنا چاہتا ہے تو اس کو دیکھ لے. تو وہ اسی میدان میں شہید ہوئے تھے, ابو سعید خدری, ان کا بھی نام لکھ لیا. یہ کچھ واقعات تھے. اور یہ بھی ہم نے اچھا آگے وہ آئی رہا, ان شاء اللہ تعالیٰ آج ہم پیج نمبر 210 سے پڑھیں گے, گھاٹی میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مسلمان نروے سے نکل کر گھاٹی میں فرار پذیر ہو چکے تھے. اب کیا معاملہ ہو چکا ہے کہ وہ کافر پیچھے آئے, مسلمان جتنے بھی تھے انہوں نے ریٹریٹ کیا, وہ گھاٹی کی طرف چلے گئے. تو ان میں اور مشرقین میں بعض ہلکی اور انفرادی جھڑپیں ہوئی, یعنی انڈیویجولی بھی آپس کے اندر جھڑپیں ہوئی, لیکن مشرکین کو آگے بڑھنے اور مقابلہ کرنے کی جرات نہ ہوئی, بلکہ وہ میدان میں تھوڑی ہی دیر باقی رہے اور اس دوران مقتولین کا مسلح کرتے رہے. مسلح کیا ہوتا ہے؟ موٹیلیٹ کرنا, یعنی باڈی پارٹس کو کاٹنا. اور اس زمانے میں تو بہت ہی شدید قسم کی اور چیزیں ہوتی تھی, اس کو بھی ہم ابھی دیکھتے ہیں. یعنی ان کے ناک, کان, ناک اور شرمگاہیں کاٹ ڈالی اور پیٹ چاک کر دیے. اس کے اندر سرے فہرست جن کا نام آتا ہے وہ ہے حضرت حمزہ, اور ان کے بارے میں تھوڑا سا میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں, اس لیے کہ آپ کو پتا ہے کہ حضرت حمزہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ پیارے تھے. اور حضرت حمزہ کو ہند نے جب ان کا پیٹ چاک کیا, جبکہ وہ پہچانتی بھی تھی, اس نے ان کا پیٹ چاک کیا اور ان کے جو اعضاء تھے نکال کے, اور خاص طور پہ ہند نے کلیجہ ان کا نکال کے چبایا تھا لیکن نگل نہیں سکی تھی. اور اس کے بعد یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس نے کان ناک وغیرہ کاٹ کے اور ہار بنایا تھا اور اپنے گلے میں پہنا تھا. اب سوچیں کہ یہ یعنی اس وقت کی عورتیں بھی کتنی سخت ان کی انتقام اور وہ تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دیکھا تھا اس کے, وہ بھی ہم انشاءاللہ بات کرتے ہیں. مگر ایک اور صحابی بھی تھے, انہوں نے ان لوگوں نے ایک کا نہیں بہت سارے اور صحابی تھے جن کا مسئلہ کیا مشرکین نے, کیونکہ اب مسلمان جو ہے کہاں پہ ہے اس وقت؟ مسلمان وہ بھاگ چکے ہیں بہت سارے, اور جو بچے کچھ تھے وہ اوت کی طرف گھاٹی میں چلے گئے, اب یہاں پہ ڈیڈ باڈیز ہیں. انہوں نے اب اپنا کام شروع کیا.
तो सबसे ज्यादा एक सहाबी के बारे में आता है, साद बिन अभी वकास ही फरमाते हैं कि हजरत अब्दुल्ला बिन जहश जबरदस्त सहाबी, उन्होंने उहद के दिन, अभी जंग नहीं शुरू हुई तो उन्होंने उहद के दिन सुबह को इनके साथ बैठे हुए थे हजरत साद बिन अभी वकास के साथ, तो उनसे कहते हैं तुम अल्लाह से दुआ करो, मैं आमीन कहूंगा और फिर मैं दुआ करूंगा, तुम आमीन कहो। चुनाचे ये दोनों मुजाहिदीन से जरा अलग हो गए। पहले हजरत साद ने दुआ की, कहने लगे ए मेरे रब, जब दुश्मन से मुकाबला हो तो मेरी मदद करना और किसी ऐसे शख्स से मेरी लड़ाई हो जो लड़ाई में जबरदस्त माहिर हो और गुस्से में शदीद हो, और मैं उससे लड़ूं और वो मुझसे लड़े, फिर मुझे उस पर गलबा अता फरमा देना और मैं उसको कत्ल कर डालूं और उसकी लड़ाई का सामान ले लूं। हजरत अब्दुल्ला बिन जहश ने आमीन कहा। देखिए दुआओं में फर्क देखेगा, ये इनकी दुआ है, और जब अब्दुल्ला बिन जहश दुआ करने लगे तो उनकी दुआ है, ए मेरा अल्लाह, मेरा सामना भी किसी ऐसे दुश्मन से हो जो लड़ाई में बहुत सख्त हो और जंग लड़ने में शदीद हो, मैं उससे मुकाबला करूं तेरी खातिर, वो मुझे कत्ल कर दे, फिर मेरी नाक और कान काट डाले, और जब कल को मेरी तुझसे मुलाकात हो और तू पूछे अब्दुल्ला कि तेरे नाक और कान क्यों काट डाले गए, तो मैं जवाब दूं अल्लाह तेरी खातिर और तेरे रसूल की खातिर, फिर ए अल्लाह आप मुझसे कहें ए अब्दुल्ला तूने सच कहा। हजरत साद ने उस पर भी आमीन फरमाया। हजरत साद अपने बेटे को ये वाक्या सुनाते हुए कहते हैं, बेटा अब्दुल्ला बिन जहश की दुआ मेरी दुआ से बेहतर थी। मार्के के दिन मैंने आखिर में ये मंजर देखा कि अब्दुल्ला बिन जहश की नाक और कान धागे में पिरोए हुए लटक रहे हैं। तो इस तरह से इन सहाबा कराम के साथ हुआ। और हिंद बिन उतबा ने हमजा का पेट चाक करके उनका कलेजा निकाला और उसको चबाया, लेकिन निगल नहीं सकी, इसलिए फेंक दिया और कान नाक वगैरह के हार और पाजेब बनाए। इसीलिए हजरत काब बिन मालिक कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने उहद के दिन फरमाया, कोई है जिसने हमजा की जाए शहादत को देखा, यानी जहां पे हजरत हमजा पढ़े, कोई है, एक आदमी जो जरा हटके खड़ा हुआ था कहने लगा मैंने देखा, आपने फरमाया मुझे वहां ले चलो, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चल पड़े, यहाँ तक के चलते हुए हजरत हमजा के पास आके खड़े हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा हजरत हमजा का पेट चीरा हुआ और नाक और कान वगैरह काट के बेहुर्मती की गई है, जो आपको लेकर यहाँ आया था अर्ज करने लगा अल्लाह के रसूल, अल्लाह की कसम हमजा की लाश का मुसला किया गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हमजा की तरफ दोबारा देखने की हिम्मत नहीं की और दूसरे शहीदों के दरमियान जाके खड़े हो गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, एक बात आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त फरमाया था कि हम, अब हमारी मौका आएगा तो हम इनके 30 लोगों का मुसला करेंगे, तो अल्लाह की तरफ से आया आता कहीं नहीं, आप उतना ही बदला ले सकते हैं जितना आपके ऊपर होगा। सुभान अल्लाह। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया था कि ये हमारी शरीयत में हराम, कभी कोई किसी का मुसला नहीं कर सकता। देखें इस्लाम में दुश्मन के लिए भी ये है कि दुश्मन भी जो है ना, आपने पढ़ा है ना बदर के अंदर दुश्मन की यानी लाशें पड़ी हुई है, तो उनको भी दफनाया गया बदर के कुएं में डाला गया और ऊपर पत्थर डाल दिए गए कि आप ऐसे नहीं छोड़ सकते कि जानवर खाएं और उनकी बेहरमत हुई नहीं। और यहाँ पे देखें कि काफरों की तरफ से कोई एथिक्स नहीं था, यही फर्क है एक मुसलमान में और काफर में। देखो हमारा दीन हमें क्या सिखा, दुश्मन के साथ भी इंसाफ का मामला, दुश्मन के साथ इंसाफ का मामला। आज हम कहां पहुंच चुके हैं कि हम आज दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा जालिम और सरों को काटने वाले मशहूर होते हैं। हमारा दीन तो ये सिखाता है, हमारा दीन तो ये सिखाता है आपको। तो फरमाने लगे मैं कयामत के दिन इन शुहदा पर गवाह बनूंगा कि इनकी औलादों ने अल्लाह के लिए अपनी जानें निछावर की, इन शहीदों को जो अपने खून में लथपथ हैं मेरे सहाबियों, इसी तरह गुस्ल दिए बगैर कफन पहना दो, हर वो जख्म जो अल्लाह के रास्ते में आया कयामत के दिन इससे खून बहना शुरू हो जाएगा, इसका रंग तो खून जैसा सुर्ख होगा मगर इससे खुशबू कस्तूरी की आएगी। तो हजरत जुबैर बिन अवाम कहते हैं
कि उहद के दिन एक औरत इंतहाई तेजी के साथ चलती भी आ रही थी, हत्ता कि वो इस कदर करीब आ गई कि शहीदों के पास पहुंच गई, यानी मैदान जंग में दौड़ती भी आ गई। इन पर नजर डालने लगी शहीदों को, ढूंढ रही थी किसी को, अभी देखते हैं कौन है ये। और अल्लाह के रसूल ने गवारा नहीं किया कि एक औरत है इन शुहदा को देखेगी तो, कि जिन लाशों का मुसला किया गया, तो आपने आवाज दी औरत औरत इसको रोको, पहचाना नहीं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुप्पी है सफिया, सकी बहन हजरत हमजा की। हजरत जुबैर बिन अवाम कहते हैं कि मैं इस खातून को पहचान चुका था कि ये तो सफिया है, वो हजरत जुबैर की अम्मी है, जुबैर की वालदा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुप्पी हजरत हमजा की बहन है। चुनाचे मैं इनकी तरफ तेजी के साथ बढ़ा और इससे पहले कि वो शहीदों के पास जा पहुंचे मैं उनके सामने जाके खड़ा हो गया। हजरत सफिया जो थी बहुत मजबूत आसाब और बड़ी हिम्मत वाली थी, उन्होंने मेरे सीने पे जोर से हाथ मार के मुझे धक्का दिया, दूर हट मेरे रास्ते से परे हट जा, वो अपने भाई को ढूंढ रही थी। मैंने अर्ज किया अम्मी जान अल्लाह के रसूल ने ऐसा करने से मना किया वरना मेरी क्या मिजाल कि मैं आपको रोकूं। ये सुन के हजरत सफिया वहीं खड़ी हो गई। यूं ही सुना क्या है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया, उसी वक्त खड़ी हो गई, बेटे से नहीं मान रही थी। और आप ये देखिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके क्या लगते, भतीजे लगते। अब भतीजे का रिश्ता एक छोटे का होता है लेकिन देखो एज अ प्रॉफिट उनका एहतराम कितना है कि फूफी है, लेकिन जब पता चला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वहीं पर खड़ी हो गई। अब खड़ी हो गई, अब इन आपके उन्होंने दो कपड़े निकाले जो अपने साथ लाई हुई थी, मुझे कहने लगी ये दो कपड़े हैं, मैं इन कपड़ों को अपने भाई के लिए लेकर आई क्योंकि मुझे खबर मिली है कि वो शहीद हो गए, इन दोनों कपड़ों में हमजा को कफन दे दो। हमने इन कपड़ों को ले लिया ताकि मामू जान को इनमें कफन दे। कफन पहनाने लगे तो क्या देखते हैं कि हमजा की एक तरफ एक अंसारी की लाश पड़ी है और उनकी लाश को भी उसी तरह चीरा फाड़ा गया जिस तरह हजरत हमजा की लाश को चीरा गया था। अब अगर हजरत हमजा को दो कपड़ों में कफन देते तो अंसारी के लिए एक कपड़ा भी नहीं था। चुनाचे हमने एक कपड़े में हजरत हमजा को और दूसरे में अंसारी को कफन दिया। इन चादरों में से एक चादर छोटी थी और दूसरी बड़ी थी, तो क्या किया इन्होंने, किसको बड़ी दे और किसको छोटी, कहीं ना इंसाफी ना हो जाए, कूड़ा डाला किसको बड़ी चादर दे और किसको छोटी। तो जिसकी किस्मत में जो चादर थी उसको उसने कफन दे दिया। अल्लाह ऐसे ही नहीं, गैर मुस्लिम भी कहते हैं कि मुसलमानों का जो दौर था वाकई कैसा इंसाफ वाला दौर था और क्या लोग थे, ऐसे नहीं वो भी कायल। ये मिसालें देखो तो पता चलता है कि हमारे असलाफ क्या थे और आज हम उनके पैरों की खाक भी। इधर उबई बिन खल्फ जिसका मैंने अभी आपको बताया, अब हम इसको तेजी से पढ़ लेंगे। उबई बिन खल्फ ने बड़े घुमंड के साथ घाटी का रुख किया, उसका दावा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर देगा, लेकिन इसके बरअक्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको फौद और जिरा के दरमियान हलक के पास एक छोटे से नेजे से ऐसी जरब लगाई कि वो अपने घोड़े से कई बार लुढ़क लुढ़क के गया और बैल की तरह चिंगाड़ता हुआ कुरैश के पास पड़ता, फिर वापसी में मक्का के बिल्कुल करीब मक्का में सर्फ पहुंच कर मर गया। ये मैंने आपको इसकी बात बताई ना, इसकी कब्र के ऊपर आग लगी थी और कैसे ये चीख रहा था प्यास प्यास। इसके बाद कुरैश के चंद आदमी आए, उनकी क़यादत अबू सुफियान और खालिद बिन वलीद कर रहे थे। अब जाहिर है हो सकता है अबू सुफियान को जाके बुला के लाए कि अब आ जाओ या जो भी हुआ, इसलिए कि रिवायात में कोई ऐसी रिवायत मिलती नहीं है कि अबू सुफियान भी हमले में शामिल था। जब दोबारा हमला हुआ ना तो वो कोई रिवायत मिलती नहीं है, या तो ये लेकर आए होंगे उसको अल्लाहु आलम। ये पहाड़ के बाद अतराफ में चढ़ गए, अब देखिये मुसलमान तो पहाड़ में है ना, घाटी में पना ली गई, अब ये चढ़ने लगे। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और मुहाजरीन की एक जमात ने लड़कर इन्हें पहाड़ से नीचे उतार दिया। बाज रिवायात से मालूम होता है कि साद बिन अबी वक्कास ने तीर मार के इनके तीन आदमी कत्ल भी किए। इस तरह मुशरिकीन के मकतूलीन की कुल तादाद 22 और कहा जाता है 37, बाज रिवायत में 22 है बाज में 37, जबकि दूसरी तरफ मुसलमानों के 70 आदमी शहीद हो गए। 41 हजरत के थे और 24 औस के थे और 4 मुहाजरीन के, इनके अलावा एक यहूदी भी मारा गया। ये जो यहूदी मारा गया इसकी भी मैं आपको थोड़ी सी तफसील बताना चाहती हूँ।
कि यहूदी था, इसका नाम था मुखाइरीक, ये मदीना के यहूद में से था। उसने उहद के दिन अपने लोगों से कहा कि आप लोगों ने मुआहदा किया हुआ इनके साथ कि हम मदीना को डिफेंड करेंगे, तो चलो निकलो और आप चलो इनके साथ मुसलमानों का साथ दो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे कोई मदद नहीं मांगी थी, क्योंकि ऑलरेडी आपने देख लिया ना कि क्या हुआ था इनके उस कबीले के साथ, और उसको एक और निकाल दिया गया था बनू कैनका को, और फिर आपस के अंदर बहुत अभी यानी ऐसा टाइम चल रहा था कि कोई अच्छे बहुत ताल्लुकात नहीं थे, यानी बहुत एक कोल्ड वॉर टाइप। तो इसने कहा कि तुमने जब मुआहदा किया तो तुम लोग निकलो, क्यों नहीं निकलते? अब वो क्या कहने लगे, नहीं सब्त का दिन है, हम तो सब्त पे कोई काम ही नहीं कर सकते। हफ्ते का दिन था ना जिस दिन उहद की जंग हुई, 15 शव्वाल था, हफ्ते का दिन था। तो इसने उनको बार बार कहा, उन लोगों ने कहा हमने तो नहीं जाना। आखिर इसने अपनी जिरा ली, अपने हथियार लिए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जाके और मुसलमानों के साथ हमदर्दी में, या हमदर्दी से तो नहीं लेकिन जो अहद किया हुआ था उसकी वजह से मुसलमानों के साथ मिल के लड़ा और बड़ी बहादुरी से लड़ा, और फिर इसी जंग में ये मारा गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तारीफ फरमाई थी, फरमाया मुखैरीक जो है यहूद का बेहतरीन आदमी है, उसने अपना अहद पूरा किया। इससे क्या पता चलता है, मुखैरीक खैरु यहूद, इससे क्या पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक, हालांकि वो यहूद में से है, उस कौम में से है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अब इस वक्त दुश्मनी पे उतरे हैं, लेकिन अगर एक भी उनमें से सही है उसकी तारीफ करना, ये नहीं कि तुम सारे ही ऐसे हो, तुम तो ये ऐसे हो, ये नहीं, सबको आप कुरान में भी देखते ना, अल्लाह ताला जब यहूद की बात फरमाते हैं जहां उनकी तारीफ की बात है वहां पे तारीफ भी, क्योंकि उनमें ऐसे भी है, ऐसे नहीं जैसे हमारी इतना होती ना कि किसी कौम को बुरा कहने लगा तो सारे ही उनके बुरे हैं चाहे वो कितना ही अच्छा कोई निकल। लेकिन याद रखे हर कौम में एक जैसे नहीं होते सब। अगर कुरैश में कोई अबू जहल था तो कोई मुतम्मिन अदी भी थे, अगर कोई अबू लहब था तो कोई अबू तालिब भी थे। तो हर कौम में एक जैसे नहीं होते, हमें ढूंढना होता है ऐसे लोगों को जो हमारे साथ देने वाले। और इन यहूद के अंदर भी देखो कोई नहीं निकला, मगर एक उनमें भी ऐसा था जो खैर वाला था। तो हर जमाने में ऐसा होता रहेगा, जैसे मुसलमानों की सफों में सब अबू बकर सिद्दीक नहीं, एक अब्दुल्ला बिन उबई भी था ना, रईसुल मुनाफिकीन। हर कौम में ब्लैक शीप भी होती है, दूसरे भी होते हैं, किसी में काली भेड़े ज्यादा होती हैं, किसी में कम होती हैं, लेकिन अच्छे लोग हर जगह जरूर होते हैं। इसी तरह एक और आदमी था जिसका मैं जिक्र जरूर करना चाहूंगी, उसका नाम था फिजमान। ये उन लोगों में से था जो अब्दुल्ला बिन उबई के साथ जो लोग वापस गए थे ना 300 सवार, उनमें से ये भी एक था। और ये जब वापस गया मदीना तो वहां पे औरतों ने ताने देने शुरू कर दिए कि तुम कैसे मर्द हो, तुम लोग तो वापस आ गए। और ऐसे जब इसने ताने सुने तो इससे फिर बर्दाश्त नहीं हुआ, इसने अपने हथियार लिए और लड़ने चला गया और बड़ी बहादुरी से लड़ा। एक सहाबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, फरमाया या रसूलल्लाह किजमान बड़ी दलेरी से लड़ रहा है और जहां जाता है कुफार के जिस्म उड़ा देता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुआ फिर नार। अब वो सहाबी हैरत जता है कि ये क्या बात हुई, वो इतनी जान मार के लड़ा है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे उसको आग में। तो उन सहाबी ने फिजमान का पीछा करना शुरू कर दिया, हत्ता के देखा कि एक तरफ से उसको तीर आके लगा। देखो अल्लाह ताला, अल्लाह जो अल्लाह की प्लानिंग होती है ना वो इंसान सोच भी नहीं सकता। इसकी नीयत ऐसी थी ना, अल्लाह ने कबूल नहीं किया था। क्या हुआ कि वो तीर आके लगा, तकलीफ से चिल्लाना शुरू हो गया। हालांकि देखो दूसरे आप देख रहे कि जिन्होंने बदर में अबू जहल को कत्ल किया था वो लड़के कितने छोटे थे, और एक का बाजू कैसे लटक रहा था और उसने पैर के नीचे लेके अपने बाजू को उतार दिया, कैसे कैसे जांबाज थे। और इसको एक तीर लगा और इसने इतना चिल्लाना शुरू कर दिया हत्ता के तकलीफ से इतना बेचैन हुआ कि अपनी तलवार ना उल्टी करके रख ली, उल्टी कर ली कि उसका यानी जो नोक थी वो ऊपर है ना, और खुद उसके ऊपर गिर गया, खुदकुशी की और मर गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बारे में क्या फरमाया हुआ फिन्नार। खुदकुशी हमारे मजहब में हराम है चाहे कितनी भी तकलीफ। अब कि यहां पे भी ये कुछ ऐसे स्टेट्स में लॉज हो गए कि अगर आप इतने ही ज्यादा तकलीफ में तो जायज है कि आप जो है ना अपनी, लेकिन हमारे दीन में ऐसा नहीं,
آپ اپنی جان خود نہیں لے سکتے, یہ اللہ کی امانت ہے. جب تک اللہ تعالیٰ نہیں خود اس کو کرے, آپ نہیں اس کو تلف کر سکتے. تو یہ ایک شخص کے ساتھ ہوا. تو عبی بن خلف کا آپ نے سن لیا. اس کے بعد کہاں تھے, ہاں, تو ایک یہودی مارا گیا. بعض اقوال اس سے مختلف ہیں. ابو سفیان اور خالد بن ولید نے آخری اور ناکام کوشش کے بعد مکہ واپسی کی تیاری شروع کر دی. اب دیکھو, یہ اللہ کی طرف سے ایک معجزہ تھا کہ انہوں نے, حالانکہ مسلمان اس وقت بالکل پستہ ہوئے ہوئے تھے, مسلمانوں کی جو اسٹرینتھ تھی وہ بالکل شیٹر ہو گئی تھی, بالکل مسلمان بکھر چکے تھے. ایسے موقع پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے دلوں میں اللہ نے روب ڈال دیا کہ انہوں نے واپس جانے کا سوچ لیا. ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھاٹی کے اندر مطمئن ہو چکے, تو حضرت علی محراز سے, جو احد کے اندر ایک چشمہ ہے, پانی لے کر آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پینے کے لیے پیش کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قدرے ناگواری سے ناگوار بدبو محسوس کی, اس لیے پیا تو نہیں, البتہ اسے چہرہ دھویا, سر پر بھی ڈالا, مگر اس کے سبب زخم سے خون بہنے لگا جو تھم نہیں رہا تھا. اور آپ کو پتا ہے نا, پہلے ہم نے بات کی تھی کہ عورتیں بھی آ کے ایسے موقع پہ مرہم پٹی کر رہی تھی جو بھی زخمی ہوئے ہوئے تھے, اور ان میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھی. لہذا فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چٹائی کا ایک ٹکڑا جلا کر اس پر راکھ چپکا دی اور خون تھم گیا. حضرت سہل بن سعد فرماتے ہیں, اللہ کی قسم مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زخموں کو کس نے دھویا, کون ان زخموں پر پانی ڈال رہا تھا, اور کس مرہم سے آپ کا علاج کیا. اللہ کے رسول کی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زخموں کو دھو رہی تھی. حضرت علی ڈھال میں لیا ہوا پانی بہا رہے تھے. فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ پانی ڈالنے سے خون اور زیادہ نکل رہا ہے, تو انہوں نے, ان کا ایک طریقہ تھا, انہوں نے چٹائی کو جلایا اور اس کی راکھ زخموں پہ لگا دی, اس سے خون رسنا بند ہو گیا. جیسے گلو کر دیتے نا اس طرح. اب سوچیں کتنے گھنٹے گزر چکے ہیں, پھر بھی خون تھم نہیں رہا. پھر محمد بن مسلمہ خوش ذائقہ پانی لے آئے جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیا اور انہیں دعائے خیر دی. محمد بن مسلمہ کا یاد ہے آپ کو کون ہے؟ کعب بن اشرف کو جو قتل کرنے کے لیے گیا تھا. زخم کے سبب ظہر کی نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھ کے پڑھی. آپ دیکھیں کہ اس میدان میں بھی ظہر کی نماز پڑھنا کتنی کروشل ٹائم ہے. ایسا ٹائم ہے کہ اس وقت کہیں سے بھی حملہ ہو سکتا ہے اور کوئی بھی زیادہ مسلمان تو ارد گرد ہے ہی نہیں. اس وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کو نہیں بھولے, بیٹھ کے نماز پڑھی, اور صحابہ نے بھی آپ کے پیچھے بیٹھ کے ہی نماز ادا کی, نہ صحابہ کرام بھولے. اسی اثنا میں انصار و مہاجرین کی کچھ عورتیں بھی آ پہنچی, جن میں عائشہ رضی اللہ عنہا, ام سلیم اور ام سلیق تھی. یہ پانی سے مشکیزے بھرتی اور زخمیوں کو پلاتی تھی. اچھا, اب یہاں پہ ایک بات اور, جہاں پہ آپ نے یہ لکھا ہے کہ کتنے لوگ ان کی طرف سے قتل ہوئے اور کتنے ان کی طرف سے قتل ہوئے, وہاں پہ ایک بات اور بھی یاد رکھنے کی ہے, وہ یہ کہ قیدیوں کی جو بات ہے, کیا کوئی مسلمان قیدی بنا؟ نہیں, کوئی ایک مسلمان بھی کافروں کے ہاتھوں قید نہیں ہوا. مگر کیا کافروں کی طرف سے کوئی قیدی ہوا؟ ہاں, ایک آدمی کافروں کی طرف سے قیدی ہوا تھا اور اس کا نام تھا ابو العزا. ابو العزا کا نام آپ کو کچھ یاد ہے کہاں ہم نے پہلے پڑھا؟ ابو العزا یہ وہ شخص تھا جو کہ بڑے بڑی شعر و شاعری بھی کرتا تھا اور بہت مسلمانوں کے خلاف بھڑکانے میں بہت تیز تھا, اور بدر کی جنگ کے اندر یہ مسلمانوں کے خلاف لڑا تھا, اور اس کے بعد قید ہو گیا تھا. اس کے سر پہ 4,000 دینار فدیہ تھا, اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت فریاد کی تھی کہ میرے تو بیٹے بھی نہیں ہیں, صرف بیٹیاں ہی ہیں, اور مجھے جانے دیں, اور کون کرے گا اتنے پیسے کا انتظام, اتنا تو ہمارے پاس مال نہیں ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شرط پہ اس کو جانے دیا تھا, آزاد کر دیا تھا بغیر کچھ لیے ہوئے, کہ تم آئندہ مسلمانوں کے مقابلے میں نہیں آؤ. تو جب یہ واپس گیا, ابو سفیان نے اس کو کہا کہ مسلمانوں کے خلاف شاعری لکھو. جب اس نے بھڑکانا تھا, عہد کے لیے لوگوں کو تیار کرنا تھا, ہم نے یہ بات پہلے پڑھی ہے,
तो उस प्रोपोगंडा करने के लिए इसको कहा कि तुम शायरी करो। इसने कहा कि मैंने तो उनसे वादा किया था कि मैं नहीं आपके मुकाबले में कभी भी कोई चीज करूंगा। तो उसने कहा कि अब हम 3,000 का लश्कर लेकर जा रहे हैं, कोई हो सकता है कि हम शिकस्त खाएं, तो तुम भी साथ चलो, इनके खिलाफ शायरी भी करो और तुम फिक्र ना करो, अगर तुम मारे गए तो तुम्हारे खानदान का जिम्मा मेरे ऊपर, मैं जैसे अपने खानदान को पालता हूँ वैसे उनको पालू, तुम्हारी बेटियां मेरी बेटियां, और अगर वहां पे भी गए और हम तुम यानी जिंदा वापस आ गए तो माले गनीमत तुम्हें मिलेगा। तो इसने कहा ठीक है। इसने शायरी भी खूब की, मुसलमानों के खिलाफ भड़काया और जंग में भी शामिल। अब जब ये कैद हुआ तो ये वो वाहिद शख्स है जिसको मैदान जंग में कत्ल कर दिया गया। अब एंड कैसे हो रहा है इस जंग का? गुफ्तगू और करारदाद। जब मुशरिकीन वापसी के लिए पूरे तौर पर तैयार हो चुके तो अबू सुफियान जबले उहद पर नमूदार हुआ और आवाज बुलंद बोला, क्या तुम में मोहम्मद है? अब वो जानना चाहता था कि जिंदा है कि नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसका जवाब मत देना, तो किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। उसने कहा, क्या तुम में अबू कहाफा के बेटे हैं? कौन है अबू कहाफा के बेटे? अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला, यानी काफिर है और उसको भी पता है कि चेन ऑफ कमांड में सबसे ऊपर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है तो दूसरे नंबर पे कौन है। इसके बावजूद बाज हमारे मुसलमानों में ऐसे फिरके हैं जो कहते हैं नहीं, अबू बकर सिद्दीक को नहीं, हज़रत अली को होना चाहिए, हालांकि वो काफिर होके भी जानता है। फिर किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मत जवाब दो। इसने फिर कहा, क्या तुम्हें उमर बिन खत्ताब है? फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया, कोई जवाब ना दे। क्यों? इसलिए कि वो इस काबिल नहीं है ना कि इसको कोई जवाब दिया जाए। इन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब देने से मना कर रखता था। अब अबू सुफियान ने कहा, अच्छा चलो अब तीनों से तो फुर्सत हो गई। ये सुनकर उमर से काबू नहीं पा सके अपने गुस्से पे, बोले ओ अल्लाह के दुश्मन, कज़ब का या अदू अल्लाह, तुझे झूठ का है अल्लाह के दुश्मन, जिसका तूने नाम लिया वो सब जिंदा है और अभी अल्लाह ने तेरी रुसवाई का सामान बाकी रखा। अबू सुफियान ने कहा, तुम्हारे मक्तूलीन का मुसला हुआ है लेकिन मैंने उन्हें इसका हुक्म नहीं दिया था, लेकिन मैंने बुरा भी नहीं माना, मुझे कोई फर्क भी नहीं पड़ा, लेकिन मैंने हुक्म नहीं दिया था, इनमें भी कोई एथिक्स थे ना। फिर नारा लगाया, औलू फबल, हुबल बुलंदो, यानी हुबल की जय हो जैसे कहते हैं ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर सहाबा से फरमाया, तुम इसको जवाब क्यों नहीं देते? तो उन्होंने कहा, हम क्या जवाब दें? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जवाब सिखाया और उन्होंने जवाब दिया, अल्लाह आला व अजल, अल्लाह आला और बरतर है। और मुफसरीन कई लिखते हैं इस बात के ऊपर कि सुभान अल्लाह, जिस वक्त उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूछा, आपने फरमाया खामोश, अबू बकर सिद्दीक का फरमाया खामोश, हजरत उमर का फरमाया खामोश, जब अपनी जात के मामले पे फरमाया खामोश, लेकिन जहां पे हाँ अल्लाह की जात आई, जहां पे शिर्क की बात आई, यहाँ पे तौहीद और शिर्क का मुकाबले की बात आई, वहां पे फरमाया कि तूने जवाब दिया। ये ईमानी गैरत ये होनी चाहिए कि इस मामले में नहीं चुप रहना, यहाँ पे अल्लाह की नाम की बात आ जाए, दीन की बात आ जाए, वहां पे ना खामोश है, वहां पे अपनी जात की बात हो, और हम उलट है, हमारी जात के ऊपर आए तो हम बढ़ बढ़ के बोलते हैं, दीन के ऊपर आए तो हम कहते हैं हमें क्या परवाह, वो नहीं फिर हमें गैरत आती ना, हमारा खून जोश मारता। अबू सुफियान ने फिर नारा लगाया, लनल उज्जा वला उज्जा लकुम, हमारे लिए तो उज्जा है, उज्जा इनका बड़ा बुत था, हुबल भी बहुत बड़ा बुत था, वो भी काबा के आगे नसब था, और उज्जा बहुत बड़ा बुत था, तो कहता हमारे लिए उज्जा है तो तुम्हारे लिए तो कोई उज्जा नहीं। जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया वो इतना खूबसूरत जवाब है कि आपने सहाबा को जवाब फरमाया, तुम कहो पूलू अल्लाह मौलाना वला मौलाना, रहती दुनिया तक, ये एक वो नारा है मोमिन के दिल को तसल्ली देता है कि तुम जो मर्जी कह लो, तुम कितने भी ताकतवर हो जाओ, तुम्हारे पास उज्जा क्या, आज तुम्हारे पास कुछ भी हो जाए, दुनिया की हर ताकत तुम्हारे पास आ जाए, चाहे वो हथियारों की सूरत में हो, चाहे टेक्नोलॉजी की सूरत में हो, चाहे किसी सूरत में हो, और तुम उसके ऊपर कितना ही घुमंड करते रहो, लेकिन अल्लाह मौलाना वला मौलाना, जिसके साथ अल्लाह हो गया उसको फिर और क्या चाहिए,
तुम सब कुछ भी ले लो, हमारे साथ तो अल्लाह है। ये इंसान मुसलमान को तसल्ली देता है, अल्लाह मौलाना वाला मौलाना को। फिर हमें किस बात का रंज होना चाहिए, फिर हम क्यों गम करते हैं, अरे उन्होंने ये बना लिए, उनकी इतनी तरक्कियां हो गई उनकी, वो तुम्हारे पास जो है ना वो किसी के पास नहीं। तुम क्यों मुशरिकों को देख के आहें भरते हो, हसरते करते हो? उस वक्त कहा करो अल्लाह मौलाना मौलाना। इसके बाद अबू सुफियान ने कहा कितना अच्छा कारनामा रहा, आज का दिन जंगे बदर के दिन का बदला है और लड़ाई तो डोल है, यानी डोल होता है ना, कभी इधर तो कभी उधर, कभी तुम्हारी टर्न कभी हमारी टर्न, तो लड़ाई तो ऐसी है, पहले तुम जीत गए अब हम जीत गए। हज़रत उमर ने कहा नहीं बराबर नहीं है, हमारे मक्तूलीन जन्नत में है और तुम्हारे मक्तूलीन जहन्नम में, बहुत फर्क है, बराबर नहीं है। बराबर कैसे हो सकता है? क्योंकि काफिर की नजर में दोनों को मौत है, लेकिन मोमिन जिस नजर से देखता है ना उसके पास अल्लाह की ये ब्लेसिंग है कि हमारे मक्तूलीन का क्या अंजाम है और तुम्हारे मक्तूलीन का क्या अंजाम। अबू सुफियान ने कहा तुम लोग यही समझते हो, लेकिन अगर ऐसा हुआ ना तो हम तो नामुराद नाकाम है। फिर अबू सुफियान ने हजरत उमर को बुलाया, कहा उमर मैं अल्लाह का वास्ता देकर पूछता हूँ, क्या हमने मोहम्मद को कत्ल कर दिया? अभी भी यकीन नहीं है उसको। हजरत उमर ने कहा वल्लाही नहीं, और इस वक्त वो तुम्हारी बातें सुन रहे हैं। अबू सुफियान ने कहा तुम मेरे नजदीक इब्ने कैमिया से ज्यादा सच्चे और रास्तबाज हो, यानी तो अब्दुल्ला बिन कैमिया जो था जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर हमला किया था, पहले उसके ऊपर बात आई थी ना कि उसने कैसे हमला किया, वो भी उनमें शामिल था जिसने दंदान मुबारक शहीद किए थे। तो उसने हालांकि इस वक्त काफिर है, अबू सुफियान कहता है कि मेरे अपने बंदे से ज्यादा मैं तुझे समझता हूँ कि तू सच्चा है, वो बात जो कहेगा ना सच्ची कहेगा, तू झूठ नहीं बोलेगा। अल्लाह अकबर। आज झूठ कितना है मुसलमान में कि जगह जगह हम झूठ पे मशहूर है, हम एक दूसरे को खुद नहीं ट्रस्ट करते। हम कहते हैं मुसलमान के पास ना जाओ ये तुम्हें लूट लेगा, मुसलमान है वो झूठा होगा, मुसलमान है वो धोखा देगा, गोरे के पास जाओ वो ऑनेस्ट है। हाँ? हम एक दूसरे को नहीं ट्रस्ट करते, कोई काफिर हमें क्या ट्रस्ट करेगा? हमारा हमारी जो जो हम आज अपने किरदार से जो दावा दिखा रहे हैं ना दुनिया को, वो ये है कि देखो मुसलमान ऐसा होता है, ये दीन ऐसा है, झूठों का और धोखेबाजों का। वो काफिर कहते हैं कि ये मेडिकेयर में झूठ बोलते हैं, ये टैक्सेस में झूठ बोलते हैं, ये और मफाद उठाने के लिए झूठ बोलते हैं, ये हमारे यहां से फायदे लेने के लिए स्टेट से तो झूठ बोलते हैं, झूठ लिखते हैं। औरत कहती है मेरा खाविंद ही कोई नहीं है, ये बच्चा पैदा करना है, अब क्या करूं, अब आप लोग मुझे सपोर्ट करें। खाविंद भी होता है और सब होता है, और वो जंग के इस वक्त कह रहे हैं कि हाँ वो जिंदा है, जबकि पता है कि अगर इनको पता चल गया ये ना पीछे से और ले आए और आके हमें खतरे में डाल दें। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान को खतरा था, कहां से लेकर आए ऐसे लोग? पूरे मजमो में भी हज का कितना बड़ा मजमा होता है, लाखों लाखों लोग जमा, शायद कोई एक भी ऐसा ना हो जो ये लोग, एक भी ऐसा ना हो। मस्जिदें भरी पड़ी हैं नमाजियों से, तरावी में कितने लोग होते, अगर कोई एक भी ऐसा ना, इमाम समेत सबके ही दिल कैसे हो चुके हैं फारिग ईमान से। इसके बाद अबू सुफियान ने पुकारा आइंदा साल बदर में फिर लड़ने का वादा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी से फरमाया आया कह दो ठीक है, अब ये बात हमारे और तुम्हारे दरमियान तय है, नेक्स्ट ईयर हम फिर आएंगे। आज कितना रोए अपने अमाल पे और अपने किरदार और अपने अखलाक और उम्मत के जवाल पे तो रोते हैं, हमें सबसे ज्यादा इस पे रोना चाहिए जो हम अपने किरदारों से अपने दीन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इतना मिस रिप्रेजेंट कर रहे हैं, लोग देख के क्या कहेंगे, ये क्या दीन है? एक काफिर जो उस वक्त ये कह रहा है, आज क्या कोई हम में से भी कोई अपने मुसलमान के लिए कह सकता है नहीं नहीं आप इतने ज्यादा सच्चे हैं? मुशरिकीन की वापसी और मुसलमानों की तरफ से शहीदों और जख्मियों की खबर गिर, आप देखिए दोनों तरफ से वापसी हो रही है, मुशरिक
جا رہے ہیں ادھر اور مسلمان مدینہ کی طرف آ رہے ہیں. اس کے بعد ابو سفیان واپس آ گیا اور مشرکین کے لشکر نے کوچ کا آغاز کر دیا. وہ اونٹوں پر سوار تھے اور گھوڑوں کو پہلو میں کر رکھا تھا. اس کے معنی یہ تھے ان کا ارادہ مکہ کا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا علی سے کہ تم دیکھو اگر تو یہ اونٹوں کے اوپر جا رہے ہیں تو اس کا مطلب مکہ کا ارادہ ہے, اور اگر یہ گھوڑوں پہ سوار ہیں اس کا مطلب یہ واپس پلٹ کے آئے. اتنی بڑی بریلینٹ بات تھی. تو دیکھا کہ وہ اونٹوں کے اوپر جا رہے ہیں, اس کا مطلب ارادہ مکہ کی طرف. اور یہ مسلمانوں پر محض اللہ کا فضل تھا کیونکہ مشرکین اور مدینہ کے درمیان کوئی بھی نہیں تھا جو انہیں مدینہ میں داخل ہونے سے روک دا. لیکن اللہ تعالیٰ نے جو انسان اور اس کے دل کے درمیان حائل ہوتا ہے ان کو پھیر دیا. یہ یقین ختم ہو گیا نا اللہ کے اوپر ہمارا بھروسہ نہیں, تو اللہ تعالیٰ کی کیسی مدد آئی. یہ ادھر اس وقت زخمی پڑے ہوئے, کچھ تتر بتر ہو گئے ہیں, منتشر ہوئے ہیں. مدینہ کو کوئی ڈیفینڈ کرنے والا نہیں. اگر اس وقت یہ گھوم کے جاتے ہیں ادھر, وہاں پہ کوئی نہیں ہے جو ڈیفینڈ کرے. اللہ تعالیٰ نے کیسے ان کو دیر پھیر. آپ دیکھیں گے آگے ہم بات کرتے ہیں کہ انہوں نے پھر کیا بھی ڈسکشن کی. اس کے بعد مسلمان زخمیوں اور شہیدوں کی کھوج خبر لگانے کے لیے میدان میں اتر آئے. بعض لوگوں نے بعض شہیدوں کو مدینہ منتقل کر دیا. آپ نے حکم دیا کہ انہیں ان کی شہادت گاہوں میں واپس لایا جائے اور سارے شہداء کو غسل اور نماز کے بغیر ان کے کپڑوں ہی کے اندر دفن کر دیا جائے. کچھ بات کہتے ہیں کہ ان کا جنازہ پڑا گیا, حمزہ کا بھی رکھا گیا, ابن کثیر میں بھی یہ آتا ہے, لیکن زیادہ یہ ہے, زیادہ اتھینٹک یہ بات ہے کہ ان کا جنازہ بھی نہیں پڑا گیا, ایسے ہی ان کو دفنایا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو دو اور تین تین شہیدوں کو ایک ہی قبر کے اندر دفن کیا, اجتماعی قبر جیسے ہوتی ہے, اور بسا اوقات دو شہیدوں کو ایک ہی کپڑے کے اندر جمع فرمایا اور درمیان میں اسفر گھاس ڈال دی, اور لحد میں اس شخص کو آگے کیا جسے قرآن زیادہ یاد ہو. دنیا میں بھی قرآن کی وجہ سے فضیلت, مر کے بھی قرآن کی وجہ سے مرتبہ, اور جب اٹھو گے قیامت کے دن اس دن بھی قرآن کی وجہ سے عزت ملے گی. جن کو قرآن زیادہ یاد, سبحان اللہ, اور ان کا قرآن صرف یاد کرنا, الفاظ کا یاد کرنا نہیں, ان کا قرآن یاد کرنا, اس کو سیکھنا, اس کو سمجھنا کہ آٹھ سال میں حضرت ابوبکر, حضرت عمر نے آٹھ سال میں سورہ بقرہ کمپلیٹ کی, تو کیا وہ حفظ نہیں کر سکتے تھے؟ مگر ان کا حفظ کیا تھا؟ ساتھ عمل سیکھا, سمجھا, ساتھ عمل کیا, اس لیے اتنے سال لگے. ورنہ ایک بچہ بھی کچھ چند مہینوں میں یاد کر سکتا ہے. اللہ اکبر. تو ان کو پہلے ڈالا قبر میں, فرمایا میں ان لوگوں کے بارے میں قیامت کے دن گواہی دوں گا. اللہ اکبر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا فرمائی. لوگوں نے حنزلہ بن ابی عامر کی لاش اس حالت میں پائی کہ وہ زمین سے اوپر تھی. کون تھے حنزلہ؟ ابو عامر راہب جس کو کہتے تھے نا, بتایا تھا میں نے آپ کو, وہ آدمی کرسچن تھا, وہ بھاگ گیا تھا کافروں کے پاس, انہوں نے کہا تھا قریش کے پاس بھاگ گیا تھا, یہاں پہ اسلام نہیں قبول کیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے آئے تھے, اتنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مخالف تھا. بدر میں بھی یاد ہے اس نے کہا تھا میں جاؤں گا اور جا کے میں ان کو سمجھاتا ہوں اور میں ان کو کہتا ہوں یہ لوگ میری بات بڑی مانتے. انہوں نے کہا تو ابو عامر راہب نہیں ہے, تو ابو عامر فاسق ہے, بیٹا اس طرح ہے اور شادی نہیں نہیں ہوئی ہے, بیوی کے ساتھ ہے, اور سبحان اللہ بیوی نہیں چاہتی کہ چلے جائے, اس نے روکے رکھا. بیوی کے ساتھ تعلق ہوا تھا اور غسل کرنے کا بھی وقت نہیں ہوا کہ اعلان جنگ ہو گیا, اور وہیں سے جنگ کے میدان میں چلے گا. خود سوچو آج کسی کی شادی ہو تو اگلے دن کلاس میں بھی نہیں آئے گا, اور یہ میدان جنگ ہے جسے پتا نہیں ہے واپس آنا ہے کہ نہیں. ہم تو اتنے سہل ہیں. شادی کیا, دیکھیے شادی کا ایک سر پہ کمار ہی بڑا ہوتا ہے, ایک انسان کا شوق ہی بڑا ہوتا ہے. نئی نئی شادی ہوئی ہو کس کا دل کرے گا اپنی بیوی کے پہلو سے اٹھ کے چلا جائے جنگ کے میدان. تو اس حالت میں ان کی لاش پائی کہ وہ زمین سے اوپر تھی اور اس سے پانی ٹپک رہا تھا, یعنی ایسے زمین سے اوپر لفٹ ہوئی ہوئی تھی اور پانی ٹپک رہا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فرشتے انہیں غسل دے رہے ہیں. ان کا واقعہ یہ تھا کہ انہوں نے ابھی نئی نئی شادی کی تھی اور بیوی کے ساتھ ہی تھے کہ جنگ کی پکار پڑ گئی. وہ بیوی کو چھوڑ کر سیدھے میدان جنگ میں آ گئے اور پھر حالت جنابت ہی میں لڑتے ہوئے شہید ہو گئے. لہٰذا فرشتوں نے انہیں غسل دیا اور اسی لیے وہ غسیل الملائکہ کہلاتے ہیں. اور آپ کو پتا ہے یہ وہی حنزلہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے ہو کے جاتے تھے اور پھر گھر میں, یعنی
घर के और चीजों में हो जाते थे मगन, मसरूफ, तो कहते थे वो ईमान की हालत नहीं रही, हंजला मुनाफिक हो गया, हंजला मुनाफिक हो गया, कि वो हंजला है। और जिनको फरिश्ते गुसल दे रहे, सुभान अल्लाह। हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इतनी छोटी चादर में कफनाया गया कि अगर सर ढांका जाता तो पांव खुल जाते, और पांव ढांके जाते तो सर खुल जाता। चुनाचे पांव पर अजगर घास डाल दी गई। यही सूरत हाल मुसअब बिन उमैर के साथ पेश आई। और आप जो जाएं वहां पे उहद के मैदान में, देखें कैसे सोए हुए ये शुहदा। जाने में मदीना और अंदरूने मदीना, फिर आप देखे ये मुसलमान अब मदीना की तरफ रवाना हो रहे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमान शुहदा के दफन और उनके लिए दुआ से फारिग हो चुके, तो मदीना का रुख किया। अब देखे, याद रखे कि कोई फोन नहीं था जिससे बताया जा सके फलां फलां शहीद हो गया है, फलां नहीं है, फलां ये है, कोई नहीं। तो अब रास्ते में कुछ औरतें मिली जिनके अकारिब शहीद हो गए थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको तसल्ली दी और उनके लिए दुआ फरमाई। और जब आप सोचें कि मदीना पहुंचे हैं, तो वहां पे औरतें बच्चे लोग इस्तकबाल क्या खड़े हैं। उनको ये तो पता चल गया था कि शिकस्त हो गई, लेकिन अब ये नहीं पता किसका कौन वापस आता है और किसका कौन नहीं आता। हाँ, कि हमारे आए हैं या नहीं आए, हमारे प्यारों का क्या हुआ। और जब आ रहे थे और लोग देख रहे थे अपने अपनों को, तो उस वक्त इस कदर नोहा और मातम और बैन हो रहा था, क्योंकि अभी ये हराम नहीं था। तो औरतें नोहा करने लगी, और मदीना में हर दूसरे तीसरे घर में मातम हो रहा है और नोहा हो रहा है, और औरतें चीख चिल्ला रही हैं। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर पहुंचे ना, फरमाने लगे हाय हमजा पे तो कोई रोने वालियां भी नहीं, हज़रत हमज़ा के लिए तो कोई, क्योंकि हज़रत हमज़ा की तो कोई शादी नहीं हुई थी, उनके लिए तो कोई रोने वालियां भी नहीं है। तो जब अंसारी औरतों तक ये खबर पहुंची ना, तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के बाहर जमा हो गए, और फिर उन्होंने वहां पे बैन करने शुरू किए, क्योंकि उनको जब पता चला कि हमारे नबी ने हर एक के घर में उसकी तो रोने वाली है, मेरे चचा का तो कोई रोने वाला भी नहीं। तो मुहाजरीन थे, इनके तो सारे उम्मे कबीले तो वहां थे, तो वो जमा हो गई, फिर वो रोने लगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर बाहर आके फिर उस वक्त फरमाया था कि अब से ये बैन करना, ये मातम करना हराम है। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आप ये पलटे हैं ना, तो उस वक्त एक अंसारी औरत थी, उसके यहाँ बच्चा पैदा हुआ, तो उसका जो बाप था बच्चे का, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछने लगा कि इसका क्या नाम रखो। आपने फरमाया इसका नाम वो रखो जो नाम मुझे बहुत ज्यादा महबूब है, और वो है हमजा। इतने प्यारे थे हज़रत हमज़ा अलैहि सलाम। तो इनमें बनू दिनार की एक खातून आई। अब वो जैसे औरतें आ रही हैं, वो देख रही हैं अपने प्यारों को ढूंढ रही हैं, तो लोग उनको खबरें दे रहे हैं, तो जिनके शौहर भाई और बाप शहीद हो गए। तो जैसे जैसे आगे जाते जा रहे हैं, ये भी पता चल रहा है कि पता नहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए। तो लोग कह रहे हैं तेरा बाप शहीद हो गया, कोई कह रहा है तेरा शोहर शहीद हो गया, कह रही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताओ वो कैसे, कोई कह रहा है कि तुम्हारा भाई शहीद हो गया। लेकिन ये सबसे तीनों करीब तरीन रिश्ते, शोहर बाप और भाई, और लोग कह रहे हैं कि वो शहीद हो गए, वो शहीद, और वो कह रही है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताओ। कह रहे वो ठीक है, कहती जब तक अपनी आंखों से नहीं देख लूंगी उस वक्त तक नहीं चैन आएगा। तो कहने लगी रसूलुल्लाह सल्लम का क्या हुआ। लोगों ने कहा आप अल्हम्दुलिल्लाह जैसा तुम चाहती हो वैसे ही। अब उन्होंने कहा जरा मुझे आपको दिखा दो। लोगों ने उन्हें इशारे से बताया। जब उनकी नजर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे पड़ी, तो बेख्तियार पुकार उठी, इतने ये तारीखी कलिमात है, कुल्लू मुसीबत इन बादा का जलल, हर मुसीबत आपके बाद ही, हर मुसीबत सह लूंगी, वो सह सकती हूँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ नहीं। यानी मोहब्बत की इंतहा देखे, ये नहीं टॉलरेट हो सकता। इसीलिए जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई थी, तो जो मदीने का हाल था कि यानी हर घर रो रहा था, हर सोचे उन लोगों का उस वक्त क्या हाल हुआ, जो ऐसे मोहब्बत करने वाले कि कोई रिश्ता, यानी ये नहीं था कि वो कोई जबरदस्ती से था।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیئر اور محبت اور لوگوں کے ساتھ شفقت ایسی تھی کہ ان کو لگتا تھا باپ بھائی کیا جب تک یہ زندہ ہمیں اور کے کوئی رشتہ بھی ان کے آگے کچھ نہیں. وہ زبردستی والی محبتیں نہیں تھی. جیسے ہوتا ہے کہ آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ کوئی ایک انسان یعنی کسی کی زندگی میں ایسا ہوتا ہے کہ انسان کہتا ہے بس اس کو نہ کچھ ہو, ہر رشتہ اس کے سامنے کم ہے. وہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام. واقعی انہوں نے وہ دکھایا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ ایمان نہیں مکمل ہوتا جب تک کہ میں تمہیں تمہارے ماں باپ, تمہاری اولاد, تمہارے گھر والوں, تمہاری اپنی جان سے بھی زیادہ پیارا نہ ہو جاؤں, اس وقت تک ایمان نہیں مکمل. تو اس وقت یہ عورت ان کے ساتھ ایسا ہوا اور مدینہ پہنچ کے مسلمانوں نے ہنگامی حالت میں رات گزاری اور زخم, تھکان اور غم و الم انہیں چور چور کر رکھتا تھا. آپ سوچے فزیکلی بھی زخمی اور سائیکولوجی بھی. یہ ہمارے ساتھ ہو کیا گیا, کیا ہو گیا یہ ہمارے ساتھ, ہم تو اچھے بھلے جیت رہے تھے. سوچے کہ کامیابی ملتے ملتے یہ کیوں ہو گیا, یہ کیا ہو گیا ہمارے ساتھ. وہ جو ایک صدمہ تھا وہ کتنا زیادہ ہو, ایک تو پیاروں کا صدمہ ان کے جانے کا, پھر یہ صدمہ کہ دیکھو ہم جنگ کرنے گئے اچھے بھلے ہم. دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے نا کہ ہار جانا وہ ایک الگ بات, لیکن ایک ہوتا ہے جیتتے جیتتے بازی آپ کے ہاتھ سے نکل گئی, اس کا جو غم ہوتا ہے نا وہ بہت زیادہ ہوتا ہے کہ ہمارے ہاتھ میں تھی فتح, یہ کیا ہوا ہمارے ساتھ. اور اس وقت یعنی کتنا انسان یعنی کتنا انسان بے چین اور کتنی غم کی بات ہے. ایسی حالت میں بھی بعض گھروں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف لے کے گئے ان کو بتانے کے لیے کہ آپ کے یہ شہادہ ہے, آپ کے گھر والے شہید ہو گئے. یہ بتانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف لے کے گئے اور ان میں ایک گھرانہ تھا حضرت مصعب بن عمیر کا, جن کی بیوی کا نام تھا حمنہ بنت جحش. بہت ہی غریب گھرانہ تھا یہ, حضرت مصعب بن عمیر کا بھی تو کوئی کفن نہیں تھا نا, تو اتنی سی بس چادر تھی. تو ان کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود ان کے گھر گئے اور حضرت حمنہ کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان سے کہ اللہ تعالیٰ سے اجر کی امید رکھو اور صبر کرو. انہوں نے فرماتی آگے سے کون کون کیا ہوا کیا ہوا, آپ نے فرمایا تمہارا بھائی, تمہارا بھائی شہید ہو گیا. تو فرماتی انا للہ و انا الیہ راجعون. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبر کرو اور اپنا اجر اللہ کے ہاں پانے کی امید رکھو. کہتی اب کون, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارا شوہر. کیا کیا قربانیاں دی اس دین کے لیے لوگوں نے. آج ہم کیا کر رہے ہیں اور ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم تو بڑے ہی کارنامے, ہم نے بڑی محنتیں کر لی, ہم نے تو اپنے گھر بار چھوڑ دیے, اپنی جانیں قربان کر دی, اپنے اتنے پیارے رشتے کھو دیے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جب وہ سب بن عمیر کا انہوں نے سنا تو ان کی چیخیں نکل گئی, پھر بیان کرنے لگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک شوہر کا مقام جو ہوتا ہے وہ بیوی کی نظر میں جو ہوتا ہے نا وہ اس کا مقام, بیوی کی نظر میں اس کا مقام ہوتا ہے. یعنی شوہر بیوی کے لیے جیسا ہوتا ہے ظاہری بات ہے وہ کسی اور کے لیے اس طرح سے نہیں. بھائی کا بھی بتایا گیا لیکن بھائی کا اتنا نہیں سمان ہے جیسے شوہر کا سمان ہے. تو یہ ہوا, پھر بھی اچھا زخموں سے چور تھے, صدمہ بھی تھا, پھر بھی وہ مدینہ کا پہرہ دیتے رہے ایسے وقت میں بھی. کیوں؟ کافر دوبارہ نہ لوٹا. اور کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز کا تھا تھوڑا سا ذہن میں کہ یہ نہ ہو کہ وہ لوگ لوٹ آئے, اور ویسے ہی ہوا بھی. دیکھیں ہم آگے دیکھتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت پہ متعین رہے. ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کیا کہ دشمن کی نقل و حرکت پر نظر رکھنا ضروری ہے تاکہ اگر وہ مدینہ واپس آنے کی کوشش کرے تو اس سے کھلے میدان ہی میں دو دو ہاتھ کیے جائیں, یعنی مدینہ تک نہ پہنچے. غزوہ حمراء الاسد, یہ بھی ایک حمراء الاسد ایک جگہ ہے مدینہ سے نکل کے باہر. چنانچہ صبح ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں میں اعلان فرمایا کہ دشمن سے مقابلے کے لیے چلنا ہے اور صرف وہی آدمی جا سکتا ہے جو مارکہ احد میں موجود.
अच्छा, इस तक आने से पहले मैं थोड़ा सा और आपको एक सहाबी हैं उनके बारे में पहले बता तो चुकी हूँ, लेकिन उनकी थोड़ी सी जहाँ पे भी आपको बता दूं। और वो सहाबी हैं हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला जो हैं वो छोटे लड़के थे, और इनके वालिद अब्दुल्ला जो थे ये जब जंग में जाने लगे तो इन्होंने भी ख्वाहिश जाहिर की कि मैं भी जाना चाहता हूँ। तो आप इनके वालिद ने कहा कि नहीं, घर में इनकी माँ नहीं थी, घर में या तो जाहिर है कि आप रहेंगे या मैं रहूंगा, तो तुम बहनों के पास रहो। इनकी बहनें थी, कहा जाता है बाज रिवायत में आता है कि 7 बहनें थी इनकी। तो उन्होंने कहा कि नहीं, तुम घर रहो। तो ये घर पे रहे और इनके वालिद जंग में चले गए और वहां पे शहीद हो गए। और इनका हाल क्या था खुद अपनी जुबानी फरमाते हैं। मेरे बाप की शहादत के बाद मैं रोने लगा और अब्बा के मुंह से कपड़ा हटा हटा के बार बार इनके चेहरे को देख रहा था। सहाबा मुझे मना करते थे लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश थे। फिर आपने फरमाया, जाबिर रो मत, जब तक तेरे वालिद को उठाया नहीं गया फरिश्ते अपने परों से इस पर साया किए। उस नदामत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम्हारे भाई ओहद वाले दिन शहीद किए गए तो अल्लाह ताला ने उनकी रूहें सब्ज परिंदों के कल्ब में डाल दी जो जन्नती दरख्तों के फल खाएं और जन्नती नहरों का पानी पिए और अर्श के साये तले वहां लटकती हुई कंदीनों में आराम फरमाए। तो ये उनका अंजाम था। और मुस्नद अहमद में एक और रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जाबिर से फरमाया, ऐ जाबिर तुम्हें मालूम भी है अल्लाह ताला ने तुम्हारे वालिद को जिंदा किया और उनसे कहा, ऐ मेरे बंदे मांग क्या मांगता है? तो कहा, ऐ अल्लाह दुनिया में फिर भेज ताकि मैं दोबारा तेरे राह में मारा जाऊं। फिर एक और रिवायत में है, अगर जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे देखा, फरमाने लगे, जाबिर क्या बात है, तुम मुझे गमगीन नजर आते हो। मैंने कहा, या रसूलल्लाह मेरे वालिद शहीद हो गए, उनपे कर्ज बहुत है और मेरी छोटी छोटी बहन भाई है। आपने फरमाया, सुन मैं तुझे बात बताऊं, जिस किसी से अल्लाह ने कलाम किया पर्दे के पीछे से कलाम किया, लेकिन तेरे बाप से आमने सामने बातचीत की, फरमाया मुझसे मांग जो मांगेगा दूंगा। तेरे बाप ने कहा, अल्लाह अज़्ज़वजल मैं तुझसे ये मांगता हूँ कि तू मुझे दुनिया में दोबारा भेज, मैं तेरे रास्ते में दूसरी दफा शहीद किया जाऊं। रब्बे अज़्ज़वजल ने फरमाया, ये बात तो मैंने पहले तय कर दी कि कोई भी लौट के दुनिया में वापस नहीं जाएगा। कहने लगा, है अल्लाह फिर मेरे बाद वालों को इन मर्तबों की खबर दे देना जो तूने मुझे अता की। अल्लाह ताला ने फिर ये आयात सूरह आले इमरान में उतरी है, और आयात अगर आप देखना चाहें 170 से 175 तक ये आयात आप देखिएगा कि ये फिर अल्लाह ताला ने आयतें उतारी कि इनको शहीद ना समझो, इनको इन शहीदों को मुर्दा ना समझो, ये तो अल्लाह के यहाँ रोजियां पाते हैं, अल्लाह के यहाँ जिंदा है। अल्लाह ने अपना फजल इन्हें देख रखा है, इसे बहुत खुशियां और खुशियां मना रहे हैं, और उन लोगों के लिए खुशियां मना रहे हैं जो अब तक उनसे नहीं मिले और इनके पीछे हैं। और यही जाबिर हैं जिनका मैंने आपको बताया था तफसीर की क्लास में, जाबिर बिन अब्दुल्ला जो थे ये इनकी ऊँटनी कमजोर थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे फरमाया था, मैं तुमसे ऊँटनी खरीद लूं। ये वो वाले हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये एहसास है ना कि इनके बाप नहीं है, अब छोटे छोटे बहन भाई इनके पर कर्जा है, कैसे अपना कर्जा उतारे। ये ऊँटनी ही एक थी, खानला कैसा प्यारा सौदा किया कि ऊँटनी खरीद ली, ऊँटनी भी दे दी और माल भी दे दी, कीमत भी दे दी, कैसे प्यारे तरीके थे ना असल में उनके। नो डाउट उनसे क्यों ना कोई मोहब्बत करता, क्यों ना कोई मोहब्बत करता, वो जात ही ऐसी थी जिससे खुद बहुत लोगों को मोहब्बत हो जाती। तो ये उनकी बात थी के जो जाबिर थे, और इनके बारे में आता है तो जाबिर कहते हैं कि मेरे ये कैसे गए थे, क्यों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुड़ के आ रहे हैं, मुझे मैंने आपको वाकया बताया था ऊंट पाला। तो असल में ये तो मदीना में थे, तो कहते हैं कि मेरे वालिद ओहद के मैदान में शहीद कर दिए, कि चुनाचे मेरी बहनों ने अपना ऊंट मेरे पास भेजा और कहा इस ऊंट पर हमारे बाप को सवार करके ले आओ और बनू सलेमा के कब्रिस्तान में दफन कर दो। चुनाचे मैं अपने वालिद के पास आया, मेरे साथ मेरे मुआविन भी थे, और इसकी जब इत्तला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुई तो आप उस वक्त ओहद में तशरीफ फरमाते,
आपने एक ऐलान करने वाले से कहा कि ऐलान कर दो कि खबरदार अल्लाह के रसूल तुम्हें हुक्म देते कि मकतूलों को वहीं लौटा दो और इन्हें वहीं दफन कर दो जहां उन्होंने शहादत उनको मिली है, चुनाचे उनको भी वहीं पे दफन किया गया था। तो अब क्या है, अब जख्मों से चूर है, अब सदमा भी बहुत ज्यादा है, कई घरों में शहादतें हुई हैं और सुबह हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे दुश्मन से मुकाबले के लिए चले। सोचे आप जरा कि यानी अगर आपको मैं जुमे को 3 घंटे की क्लास के बाद कहूँ कि अब आपको मैंने एक और क्लास देनी है इसके बाद, तो आप एक क्लास भी नहीं लेना चाहेंगे। और ये क्या है, जंग से अभी लौटे हैं, अब उनको फिर कहा जा रहा है फिर जाना, और जख्मी है और बाजों के ये हाल है कि उनके घरों के अंदर यानी शहादतें हुई हैं। और हमारा तो ये हाल होता है कि साल हर साल तक हम ईद नहीं मनाते, साल हर साल तक सोग में पड़े रहते और कहते रहते कि रूहें वापस आ रही हैं घरों के अंदर लौट लौट के। तो वो हज़रत जाबिर के वालिद को अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कि नहीं, ये मेरा फैसला है कि कोई वापिस नहीं जा सकता। तो हम ये क्या करते, हर जुमेरात को रूहें आती हैं और विजिट करती हैं घरों में। खुद सोचो क्या है, हमें कुरान और सुन्नत से क्या पता चलता और हमारे कॉन्सेप्ट क्या है। तो उन्होंने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दुश्मन से मुकाबले के लिए चलना और सिर्फ वही आदमी जा सकता है जो मारका उहद में मौजूद। क्या मतलब हुआ इसका कि वो जो मुनाफिकीन 300 वापस गए थे ना, उनमें से कोई अब नहीं जाएगा साथ। इनमें सिर्फ फिर हजरत जाबिर ने आके कहा था कि मेरे तो बाप के साथ ये बात हुई थी, वो तो शहीद हो गए, मुझे जाने दें आप साथ। तो लोगों ने कहा समान वतातन, हमने बात सुनी और मानी। चुनाचे लोग मदीना से चल पड़े और 8 मील दूर हमराउल असद पहुंचकर पड़ाव डाल दिया। इधर मुशरिकीन ने मदीना में 36 मील दूर मकामे रौहा पर पहुंचकर पड़ाव डाला और वहां मदीना पलटने के लिए राय मशवरा शुरू कर दिया। उन्हें अफसोस था कि उन्होंने एक बेहतरीन मौका हाथ से जाने दिया, ये हमने क्या कर दिया। अब हुआ क्या था कि इसमें भी थोड़ी सी डिटेल आपको बता देती हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखे उस वक्त सारा वक्त में इस चीज के लिए फिक्रमंद है कि वो लोग वापस ना लौट पाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अब हमारे साथ वो लोग जाएंगे जो कल हमारे साथ जंग में थे, उनको लेके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले और हमराउल असद पे जाके कैंप किया, ठीक है, वो एक जगह। अब वहां पे मुशरिकीन कुछ आगे चले गए, अब इनको याद आ रहा है कि ओहो ये क्या कर दिया हमने, हमारे पास तो अच्छा मौका था, हम इस वक्त इनको खत्म कर सकते थे। तो इस बात में आगे आगे जो पेश था वो था इकरमा बिन अबू जहल, वो कह रहा था कि वापस चलो, ये हमने क्या किया, हमने तो कोई ऐसा कारनामा भी नहीं किया, औरतें क्या कहेंगी हमारी कि कुछ कारनामा नहीं करके आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं हमने कत्ल किया, तो वापस चलो। दूसरी तरफ इनमें सुफवान बिन उमैया ने कहा कि मेरे लोगों तुम अकल करो, समझ करो, अब ये देखो कि इस वक्त वो लोग गुस्से में भड़क रहे होंगे अगर हम वापस गए और तुम लोगों ने जिस तरह यानी उसका मतलब था जैसे मुसला किया लाशों का, तुम लोगों ने जो काम कर दिया इसके बाद तो वो इंतकाम में जल रहे होंगे और फिर वो जो लोग नहीं लड़े थे पहले, अब उनको तो नहीं पता था कि वो मुनाफिकीन थे जो वापस चले गए, वो तो गद्दार थे, वो तो यही समझ रहे हैं ना कि मदीना में कुछ इनर स्टोरी तो उनको नहीं पता, मदीना में कुछ लोग थे, अब देखना वो भी उनके साथ मिलकर तुम्हारे साथ लड़ेंगे और कितने गुस्से में होंगे वो, तो उनको मत ललकारो, इस वक्त जाना ठीक नहीं है। लेकिन इकरमा कह रहा था कि नहीं अब हमें जाना है। और इससे पहले कि वो मुड़ते, एक अल्लाह ताला ने ऐसी एक अल्लाह की प्लानिंग जो होती है फिर वो इंसान सोच भी नहीं सकता। और देखें कि इकरमा बिन अबू जहल और सफवान बिन उमैया दोनों ही बाद में मुसलमान हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दुश्मनों के बेटों को कलमा पढ़ाया। इसी दौरान माबद बिन अभी माबद खुजाई, ये माबद खुजाई था, ये कौन था जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खैर ख्वाहों में सा था, हमराउल असद ने आपके पास आया, अभी मुशरिक है, ठीक है। इसने इसको जब पता चला कि इस तरह जंग हुई और कुरैश ने इतना बुरा किया कि मुसलमानों ऐसे मुसला किया, तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया हमराउल असद ने और उहद के वाके पे आपसे ताजियत की। आपने फरमाया कि वो अबू सुफियान से मिले और उसकी हौसला शिकनी करे, यानी ये ना हो कि वो बोला वापस पड़ा जाए, तुम जरा उनके हौसले तोड़ो। तो माबद रौहा पहुंचा जिस जगह पे उन्होंने कैंप किया हुआ था मुशरिकों ने, इस वक्त मुशरिकीन मदीना वापसी का फैसला कर चुके थे। अच्छा अब क्या बात थी, जो इकरमा ने बात की थी ना वो गालिब आ गई, सुफान की बात किसी ने नहीं समझी और उन्होंने कहा चलो अब हम वापस चलते।
उतनी देर में ये पहुंच गया। महबत ने उन्हें बुरी तरह डराया, कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी जमीयत लेकर निकले। अब ये मुशरिक है, अबू सुफियान ने असल में इसको कहा कि चलो ये बहुत अपने अपने जो कबीला था ना इसका, इसके बड़े अशराफ में से था। और अबू सुफियान ने कहा ये तुम्हारा मुशरिक है, इससे जरा पूछा जाए कि क्या सिचुएशन चल रही है वहां पे मदीना की, क्योंकि दो लोग हमारे अपने दो लोग का एग्रीमेंट नहीं हो रहा और वो ये बात कह रहे हैं। तो उसने कहा कि तुम बताओ कि क्या ऐसा। उन्होंने कहा वो तो ऐसी जमीयत लेकर निकले हैं कि मैंने कभी ऐसी जमीयत देखी नहीं, सारे लोग तुम्हारे खिलाफ गुस्से से कबाब हो रहे हैं और तुम पर इस कदर भड़के हुए हैं कि मैंने इसकी मिसाल नहीं देखी। नीज मेरा ख्याल है कि तुम कूच करने से पहले इस लश्कर का हरावल दस्ता इस टीले के पीछे से नमूदार होता हुआ देख लोगे। यानी मेरी बात पे क्या यकीन करना, मुझे तो लगता है कि अभी वो यहाँ बस पहुंचने लगे, इतने ज्यादा वो गुस्से के अंदर है, तो वहां पे तो जाना बहुत खतरनाक है। ये सुनकर मक्की लश्कर के अजायम ढीले पड़ गए। अब जब यूं ये बात सुनी तो उस वक्त फिर उन्होंने कहा कि नहीं नहीं ये जाना ठीक नहीं, उनके हौसले टूट गए। चुनाचे अबू सुफियान ने सिर्फ जवाबी आसाबी जंग पर साइकोलॉजिकल वॉरफेयर भी होती ना, उसने क्या किया कि काफिला वहां से गुजर रहा था उनको कह दिया कि वो मुसलमानों से जाके कहें ताकि मुसलमानों के हौसले ये ना हमारे पीछे आ जाए, डर गया ना। इन्ना नास कद जमाउ लकुम फख्शौहुम, कि लोग तुम्हारे खिलाफ जमा हो रहे हैं तुम उनसे डर जाओ। कौन लोग? काफिर। हाँ तुम जाके उनसे कहना कि मुशरिक ना जमा हो रहे हैं तुम्हारे खिलाफ ताकि वो डर जाए, वो आए ना हमारे पीछे, और ताकि मुसलमान इसका ताकुब ना करें। और खुद जल्दी से मक्का की तरफ कूच कर गया, इतने खुद के हाल डरपोक ये थे कि वो भाग गए। और जहां तक अच्छा अब क्या हुआ, जब मुसलमानों को इस काफले ने जाके बात बताई तो वो है जो सबसे खूबसूरत बात सूरह आले इमरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, जहां तक मुसलमानों का ताल्लुक है तो ये धमकी उन पर कुछ असर अंदाज ना हुई, बल्कि वो क्या हुआ उनका हाल, फजादा हम ईमान वकालू हसबुनल्लाह व निअल वकील, इसने उनके ईमान को तो और बढ़ा दिया कि वो जमा होके तुम्हारी तरफ आ रहे हैं। वो कहते हसबुनल्लाह व निअल वकील, ये कौन कह सकता है जिसको ये यकीन हो कि अल्लाह की ताकत कितनी बड़ी, अल्लाह मुझे किसी की मदद चाहिए, अल्लाह मुझे कोई किसी की भी जरूरत नहीं, अल्लाह तू मेरे लिए काफी है। यही वो कलमा है जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आग में डाले जाने से पहले फरमाया था, हसबी अल्लाह व निअल वकील, कि सारा शहर उनके खिलाफ खड़ा हुआ था, एक भी नहीं था जो उनका मददगार, एक भी नहीं था उनका सपोर्टर। उस वक्त उन्होंने फरमाया था अल्लाह मुझे किसी की नहीं जरूरत है, तू मेरे लिए काफी है, जब तू है तो फिर कोई और क्या करेगा। तो और उन्होंने ये कहा, इससे उनकी एक और इम्तिहान हो गया उनका, फन तलबु बिनियमत मिन अल्लाह व फजल लम यमसहुम सूउ वत्तबाउ रिदवान अल्लाह वल्लाहु ज़ू फज़लिन अज़ीम, चुनाचे वो अल्लाह की नेमत और फजल के साथ पलटे, इन्हें किसी बुराई ने ना छुआ और उन्होंने अल्लाह की रजामंदी की पैरवी की, और अल्लाह बड़ा फजल वाला है। और इसके अंदर एक वाकया बस आपके सामने रख दूं जो कि इस वक्त अंदाजा करें कि मुसलमानों का जो वहां पे बैठे हैं उस वक्त उनका क्या हाल था, कि कबीला बनू अब्दुल अशल की एक सहाबी का बयान है कि गज़वा उहद में हम दोनों भाई शामिल थे और सख्त जख्मी होकर लौटे थे, जब अल्लाह के रसूल ने ऐलान किया कि दुश्मन के पीछे जाने की निदा दी तो हम दोनों भाइयों ने आपस में कहा अफसोस ना हमारे पास सवारी है कि इस पर सवार होकर अल्लाह के नबी के साथ जाएं, ना जख्मों के मारे जिस्म में इतनी ताकत है कि पैदल ही साथ हो ले, अफसोस ये गजवा हमारे हाथ से निकल जाएगा। हालत क्या है और उनको ये फिक्र है कि गजवा ना हमारे हाथ से निकल जाए, हमारे बेशुमार गहरे जख्म हमें आज जाने से रोक देंगे, लेकिन फिर हमने हिम्मत बांधी, मुझे अपने भाई की निस्बत जरा हल्के जख्म थे, जब मेरा भाई बिल्कुल आजिज आ जाता, कदम ना उठता तो मैं उन्हें जूं तू करके उठा लेता, जब थक जाता तो उतार देता, यूं ही जूं तू करके हम लश्कर तक पहुंच ही गए। ये हालत थी मुसलमान, सुभान अल्लाह। और इसी बारे में इब्ने मरदवे में हदीस है जो अभी हमने बात पढ़ी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम पे कोई बहुत बड़ा काम आ पड़े तो हस्बी अल्लाह पढ़ा करो, ये हस्बी अल्लाह हुआ। कबीला बनू अब्दुल अशल के लोग, सुभानक अल्लाहुम्मा वबिहम्दिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक।